साध के संग मुख उज्जल हो, साध संगत मां सगली को, साध के संग मिले अभिमान, साध के संग प्रकट सुज्ञान, साध के संग बुझे प्रभु मेरा, साध संग सब होत निवेरा, साध के संग पाए नाम रतन, साध के संग ऊपर जतन, साध की महिमा बरने कौन प्राणी, नानक साध की शोभा प्रभु माए समानी, साध के संग गोचर मिले, साध के संग सदा पर फुले, साध के संग आवे बस पंचा, साध संग अमृत रस पुंचा, साध संग सब होए सबके रहन, साध के संग मनोहर बहन, साध के संग न कतहु तावे, साध संग अस्थिर मन पावे, साध के संग माया ते बिन, साध संग नानक प्रभु सुप्रसन्न, साध संग दुश्मन सब मीत, साधु के संग महापुनीत, साध के संग के सुन नाही बै, साध के संग न भीगा पै, साध के संग नाही को मंदा, साध संग जाने पर मानंदा, साध के संग नाही होता, साध के संग तजे सवाब, आपे जाने साध वडाई, नानक साध प्रभु बन आई, साध के संग न कबो आवे, साध के संग सदा सुख पावे, साध संग बस्त गोचर ले, साधु के संग अजर सहे, साध के संग बसे थान ऊंचे, साधु के संग महल पहुंचे, साध के संग दृढ़ सब धर्म, साध के संग केवल पार ब्रह्म, साध के संग पाए नाम निधान, नानक साधु के कुर्बान, साध के संग सब कुल उदारे, साध संग साजन मीट मीत कतुंब निस्तारे, साधु के संग सोधन पावे, जिस दिन दे सब को वरसावे, साध संग धर्म राय करे सेवा, साध के संग शोभा सुर देवा, साधु के संग पाप पलायन, साध संग अमृत गुण गायन, साध के संग सर्व थान गम, नानक साध के संग सफल जनम, साध के संग नहीं कुछ भार, दर्शन भेटत होत निहार, साध के संग कलुखत हरे, साध के संग नरक पर हरे, साध के संग या हुआ सुहेला, या हुआ सुहेला के मतलब होता है यहाँ भी और वहाँ भी, सुहेला लोक परलोक, सुखी सुहेला का मतलब सुखी, नहीं नहीं साध के संग और वहाँ पे भी ही सुख मिलेगा, सुखी सुखी रहेगा लोक परलोक में, साध संग बिछड़त हर मेला, जो इच्छे सोई फर पावे, साध के संग न बिरथा जावे, पार ब्रह्म साध रिदवसे, नानक उदरे साध सुन रसे, साध के संग सुनो हर नाऊ, साध संगत हर के गुण गाओ, साध के संग नमते बिसरे, साध संग सरपंच स्तरे, साध के संग लगे प्रभु मीठा, साधु के संग घट घट डिठा, साध संग अज्ञानकारी, साध संग भय हारी, साध के संग मिटे सब रोग, नानक साध पेटे संजोग, साध की महिमा वेरी न जाने, साध की उपमा त्रै गुण ते दूर, साध की उपमा रही परपूर, साध की शोभा का नहीं अंत, साध की शोभा सदा बेअंत, साध की शोभा ऊंच ते ऊंची, साध की शोभा मूछ ते मूछी, साध की शोभा साध बनी आई, नानक साध प्रभेद न भाई, श्लोक मन साचा मुख साचा सोए, अवर न पेखे कस बिन कोए, नानक लक्षण ब्रह्म ज्ञानी हो, अबरू का मतलब क्या है इसमें, अबरू न पेखे एक कुछ अवर, अवर अबरू नहीं अवर है, अवर क्या मतलब और बंदा और दूसरों एक अपने एक को देखे, सिर्फ अपने आप को ही देखता है वो, बस एक अपने अंदर एक को ही देखता है, तो वही ब्रह्म ज्ञानी कहलाता, वो सब में भी अवर मतलब सब में भी हो सकता है ना, सब में और अपने आप में एक ही देखे, एक ही देखे सबको एक समान है अपने, ब्रह्मज्ञानी सदा निर्लेप जैसे जल में कमल लेप, ब्रह्मज्ञानी सदा निर्लेप जैसे सूर्य सरप को सो, ब्रह्मज्ञानी के दृष्ट समान जैसे राजा रंग को लागे तूल पवान, ब्रह्मज्ञानी की सारी उन्होंने वो विशेषता बताई है, ब्रह्मज्ञानी का एक गुणा, नानक जो
कृपा वक्ता सह स्वभाव ज्ञानी के मन होय प्रभास जैसे धरु पर आकाश ब्रह्म ज्ञानी ऊंचते ऊंचा मनक में है सबसे ऊंचा ब्रह्म ज्ञानी से गलती ना समृद्ध।